आज है 4th ऑफ जुलाई विच मीन्स इट्स यूएसए's इंडिपेंडेंस डे एंड आज के दिन फायरवर्क्स होने वाले थे 10 बजे एंड मेरा प्लान था अपने फ्रेंड्स के साथ जाने का बट वो कैंसिल हो गया बिकॉज आज का जो मौसम था वो बहुत ही ख़राब था। थंडरस्टॉर्म हो रहे थे, इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी और ये पता है किस टाइम पे हो रही है, 8:30 बजे के करीबन। तो उसके बाद फिर मैंने सोचा मैं एटलीस्ट ब्रेड पकौड़े ही बना लेती क्योंकि मेरा मन कर रहा था। वैसे भी हम इंडियंस है, कर ही जाता है जब इतनी बारिश हो रही हो तो पकोड़े खाने का मन। तो मैंने ये बनाए, जैसे तैसे बन गए, पता ही है मेरी कैसी कुकिंग है एंड फिर मैंने बहुत ही टेस्टी बने थे।